दोस्त मैंने वाले वाला पकड़ लिया वीडियो इनको देखो आप लोग, अभी तुमसे देखते हैं मिलवाने के भाई लिए। कितना मेहनत कर रहे हैं। हेलो अंकल। और गाइस तुमको पता है ये एज अ डिलीवरी बॉय काम करते हैं, इसीलिए हमसे चुपके से बिना मिले यहाँ से निकल रहे तो थे। भाई ऐसा ये होना सोच रहे थे चाहिए कि यार, अगर तुमको पता लग गया कि ये भाई एज किसी का अ डिलीवरी बॉय बेइज्जती ना काम हो करते भाई, हैं आम तो खामा मेरी बेइज्जती बराबर होगी, ही बताओ। समझे। अंकल आप ये कैसी बात कर रहे हो? आप इतना अच्छा काम कर रहे हो और वैसे भी आप सचिन के पापा हो। तो अगर आप इसका मतलब नए हो हमारे तो भाई पापा हो। वीडियो को एक फुल लाइक करके रिस्पेक्ट जाना आपके लिए यार। तो। हाँ अंकल बिल्कुल ठीक कह रही है, आप तो सच में बहुत